Yeah, it started. So let's discuss with supply. First of all, tell me what is supply. Supply is a link between price and quantity supply. Right? Okay. So is there positive link or negative link? Everybody knows positive link. More the price, more the quantity supply. What is a movement variable in supply law? मूवमेंट किससे होती है और शिफ्ट किससे होंगे? व्हाट थिंग्स, व्हाट मेक्स सप्लायर सप्लाई मोर? प्राइस. मूवमेंट हमेशा प्राइस होती है. ठीक है, याद रखें कि मूवमेंट पैरामीटर वो होता है जो एक्सिस पे पड़ा होता है. एक्सिस के अलावा जो वेरिएबल्स होते हैं वो शिफ्टर्स होते हैं. ये बात समझ आ गई ना? तो अब जब हम सप्लाई का बनाते हैं ग्राफ, तो हम क्वांटिटी सप्लाई एक एक्सिस पे रखते हैं और दूसरे एक्सिस पे क्या रखते हैं? प्राइस. तो जहां मैंने पूछा कि व्हाट इज मूवमेंट पैरामीटर, यू से इट्स प्राइस. गॉट इट? सो व्हाट, हाउ डू यू डिफाइन लॉ ऑफ सप्लाई गिवन दैट यू अंडरस्टैंडिंग ऑफ लॉ ऑफ डिमांड? ये आप बताइए. लॉ ऑफ सप्लाई, देयर इज अ पॉजिटिव रिलेशनशिप बिटवीन प्राइस एंड क्वांटिटी सप्लाई व्हेन व्हेन अदर थिंग्स रिमेनिंग द सेम आर कॉन्स्टेंट. सो लेट मी से इट अगेन, देयर इज अ पॉजिटिव लिंक बिटवीन price and quantity supply when other things remaining the same. What other things you expect that has to be remaining the same once you are discussing law of supply? Technology. Ye technical side hai. Production is a technical side. So technology remains the same. If technology changes, if technology is more efficient, maybe supplier is able to supply more at the same price and law of supply would fail. Because law of supply says there is increase in quantity supply with the increase in price. Does it make sense? Yeah. Another thing is cost of production. If something whose cost of production goes up, yani jo raw material usme use ho raha hai, uski prices badh jati hain, supplier is producing the same product at a higher price, higher cost, to kya hoga? Ke he is now enabled in, not in a position to supply the same amount in the market at existing prices. Let's say he was supplying 20 units at price 10. Now, with the increase in cost, he may supply less at the same price because profit margin has gone down. So, there is a reduction in supply, quantity supply, not due to price, but due to expensive production. So, this is some shifter. Supply function will shift. Okay? So, ye basic hai. अच्छा, जब आपने डिमांड पढ़ा तो डिमांड की शिफ्टर पढ़े, डिमांड की मूवमेंट पढ़ी, एंड देन यू टॉक अबाउट इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड. ठीक है जी, इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड जो है ना, वो डिमांड से रिलेटेड इलास्टिसिटी जो है, दैट्स बीइंग डिस्कस्ड इन डिफरेंट सिनेरियो. एज वी डिफाइन इलास्टिसिटी एज जस्ट अ परसेंटेज चेंज इन प्राइस, क्वांटिटी डिमांडेड विद अ परसेंटेज चेंज इन प्राइस. ठीक है, हम कहते हैं रिस्पॉन्सिवनेस ऑफ क्वांटिटी डिमांडेड. Elasticity is defined as a responsiveness. So that responsiveness may come due to many factors. Any factor which is affecting demand function can have its elasticity. Any elasticity in term of demand can take many shapes, depend upon how many factors are influencing it. The first most important factor is price. So if I say percentage change in quantity demanded due to percentage change in price, this is called price elasticity. Right? Aur kaun sa factor change kar raha hai demand ko? Income. So if I say percentage change in quantity demanded due to percentage change in income, so what it will be? Income elasticity. Right? Aur kaun si cheez affect kar rahi hai demand ko? Cross prices. Yani ye product to hai X, लेकिन किसी वाई प्रोडक्ट की प्राइस चेंज हो गई और वो वाई प्रोडक्ट इसका सब्स्टिट्यूट थी. अब मैं कैसे कहूंगी? परसेंटेज चेंज इन क्वांटिटी डिमांडेड ऑफ प्रोडक्ट एक्स. किसकी वजह से चेंज? ड्यू टू परसेंटेज चेंज इन प्राइस ऑफ वाई, एंड दैट इज क्रॉस इलास्टिसिटी. सो जब हम इलास्टिसिटी का डिस्कस करेंगे ना डिमांड की, तो तीन हमारे मोस्ट इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं, प्राइस इलास्टिसिटी, इनकम इलास्टिसिटी एंड क्रॉस इलास्टिसिटी. अब इनकी वैल्यूज क्या हो सकती है वो मैं स्लाइड्स के थ्रू आपको बताऊंगी. ठीक हो गया? और जब इसी तरह से सप्लाई के लिए हम डिस्कस करेंगे, तो इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई, सेम लाइंस पर इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई किस तरह डिफाइन हो सकता है?
इलास्टिसिटी, हाँ उसकी एक ही इलास्टिसिटी है, क्या होगा परसेंटेज चेंज इन क्वांटिटी सप्लाई विद रिस्पेक्ट टू क्या, परसेंटेज चेंज इन प्राइस, वेरी सिंपल, ठीक है। ओके वेयर आर द स्लाइड्स, इट इज हियर वी गो। सो कैन यू सी दिस बेसिक सप्लाई एंड डिमांड, दीज आर द टॉपिक्स जो कि मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुकी हूँ। लेट्स गो विद द नेक्स्ट वन, बेसिक सप्लाई एंड डिमांड। अरे आपको ये वाला ये पॉइंट, ठीक है जी, इस पॉइंट को अगर आप देखें तो इस पॉइंट पे क्या हो रहा है, दिस इज पी वन एंड दिस वन इज क्यू वन, ठीक है जी। अब अगर इस पी वन क्यू वन को देखते हो तो वॉट इज दिस पॉइंट, दिस पॉइंट सेज दैट एट द सेम प्राइस नाउ प्रोड्यूसर इज सेलिंग मोर, राइट। सो इज इट मूवमेंट और अ शिफ्ट, इज डज इट सो शोज इंक्रीज इन सप्लाई और डिक्रीज इन सप्लाई, इंक्रीज। हाउ वुड यू एनालाइज, बाज़ोकत बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं किस चीज के ऊपर, कि हम जनरली हम प्राइसेस को वाई एक्सिस पे लेते हैं और क्वांटिटी सप्लाई को एक्स एक्सिस पे लेते हैं और सप्लाई फंक्शन पॉजिटिव स्लोप बनता है। कभी कभार ऐसा होता है कि आपके पास ग्राफ आता है जिसमें क्वांटिटी सप्लाई को वाई एक्सिस पे लिया होता है, वाई एक्सिस पे लिया उल्टा किया होता है, जैसे यहाँ पे देखो एक्स एक्सिस पे क्यू लिया है ना, वहां पे क्यू यहाँ आ गया, प्राइस यहाँ हो गया। अब वो सप्लाई फंक्शन ऐसे ही बनेगा, लेकिन यहाँ पे कंफ्यूजन क्या होती है कि वेयर टू डिफाइन इंक्रीज इन सप्लाई, वेयर टू डिफाइन इंक्रीज इन सप्लाई। इन दिस केस एंड इन दैट केस इट्स ईजी टू वर्क आउट। सिर्फ आपने क्या करना है, इफ यू आर लुकिंग फॉरवर्ड टू सी द इंक्रीज इन सप्लाई एंड द शिफ्ट ऑफ द कर्व, आपने देखना है कि इंक्रीज इन सप्लाई का मतलब हुआ दैट एट द सेम प्राइस यू आर सप्लाइंग मोर, एट द सेम प्राइस यू आर सप्लाइंग मोर। तो आप क्या करोगे, सेम प्राइस का मतलब है एक लाइन प्राइस से आएगी हॉरिजॉन्टल, ठीक है, और जहां पर आपका ओरिजिनल कर्व है वहां तक आप जाओगे, एंड देन यू विल डिफाइन हाउ मच क्वांटिटी इज कमिंग एंड नाउ यू विल हैव टू शो द इंक्रीज इन क्वांटिटी सप्लाई। सो व्हाट डज इट मीन, यू आर सेइंग प्रैक्टिकली दैट एट द सेम प्राइस द पर्सन इज सप्लाइंग मोर, सो दैट पॉइंट यू विल रिफ्लेक्ट कि कहां पे आएगा। अगर ये आपका ओरिजिनल सप्लाई है तो मोर सप्लाई हैज टू बी ऑन द राइट साइड, राइट साइड का मतलब है इस प्राइस पे जो सेकंड पॉइंट आएगा वो राइट साइड पे आएगा। अगर आपने एक पॉइंट पकड़ लिया तो उसमें से गुजरता हुआ एक कर्व इसके पैरेलल बना दो, यू विल गेट द इंक्रीज इन सप्लाई, यू गेट माय पॉइंट, ओके। और अगर मैं इसी चीज को यहां पर दिखाऊंगा आपको, हियर वी गो, दिस वन इज योर, सॉरी, corresponding quantity Q1S. And now we want to show the increase or decrease. अक्सर समझ नहीं आता कैसे करना है, increase है ना तो इसका मतलब है उसी price पे ज़्यादा supply. तो आपने उसी price का मतलब है इसी line को आगे pursue करना है ऐसे, ठीक है जी। और ज़्यादा supply का मतलब है right side पे एक point आप बना दो, जब आपके पास एक point आ गया तो आपने इसके अंदर से pass करता हुआ बिल्कुल parallel उसी शक्ल का एक curve बनाना है, उसको कहते हैं S prime. ये क्या शो कर रहा है, इंक्रीज इन सप्लाई, और डिक्रीज का मतलब क्या है, उसी प्राइस पर कम। अगर कम है तो इसका मतलब है ये पॉइंट, ये देखो कम, क्योंकि देखो ये जो कॉरेस्पॉन्डिंग क्वांटिटी है ये कम है, लेट्स कॉल इट Q डबल प्राइम एंड लेट्स कॉल इट Q प्राइम, वन वन बीजे भी कर, बात समझ में आ रही है। तो अगर मैं दूसरा कर्व बनाऊंगी जो कि इसमें से पास करेगा, सपोज मैं ये वाला कलर ले लेती हूँ, ये कलर, तो ये देखो, can you see this, is another shift and this is backwards, this backward shift is decrease in supply, what I call it decrease in supply, are you clear with increase and decrease in supply, ye decrease in supply hai, theek hai ji। ab main aapke samne dusra wala graph banati hu jiske andar hum kya assume kar rahe hain ki humne axis ko change kar diya, theek hai, bazaar bachche us pe confuse ho jate hain, so I want to make it right in front of you, so we have this one is a line for, yahan pe kya likhu main ab, प्राइस, और यहाँ पर क्वांटिटी सप्लाई। ग्राफ जो है ना उसका ऐसे बनता है, याद रखना है ये वाला जो ग्राफ है ना ये इस लाइन को काट के इधर जाता है और ये ग्राफ नीचे से आता है, ठीक है जी। और अगर आप इसको नहीं भी बनाते अब हवा में बना देते तो सिर्फ एक एक्सिस में तो आई डोंट माइंड, ठीक है। तो ये आ गया सप्लाई। नाउ अगेन वी हैव टू सी
इंक्रीज का मतलब कहाँ होगा और डिक्रीज का मतलब कहाँ होगा। यहाँ पे इंक्रीज का मतलब था नीचे शिफ्ट और डिक्रीज का मतलब था ऊपर शिफ्ट। यहाँ पे चेक करें जरा, स्टोरी वही रहेगी क्या, फिक्सिंग प्राइस एंड चेकिंग फॉर द क्वांटिटी। अब मैं अगर प्राइस को फिक्स करूंगी तो मैं हॉरिजॉन्टल लाइन लगाऊंगी या वर्टिकल लगाऊंगी, बताएं। प्राइस को फिक्स कर रही हूँ ना, वर्टिकल। ये समझ आ रही ना बात सबको? तो पहले तो मैंने अपना रेफरेंस पॉइंट ढूंढ लिया, ये है मेरा Q1 और ये है मेरा P1। एंड नाउ आई वॉन्ट टू सी इंक्रीज एंड डिक्रीज। इंक्रीज मीन्स एट द सेम प्राइस मोर क्वान्टिटी सप्लाई। वेयर यू फाइंड दैट पॉइंट, अप और डाउन? एवरीबडी अंडरस्टैंड दैट दिस इज अप पॉइंट। एट द सेम प्राइस यू आर सप्लाइंग मोर, सी दिस, ये देखो यू आर सप्लाइंग मोर, सो इट्स अप पॉइंट। सो अगर मैं इसका ग्राफ बनाती हूँ इस पॉइंट से, इज इट इंक्रीज इन सप्लाई और डिक्रीज इन सप्लाई? इट्स एब्सोल्युटली इंक्रीज इन सप्लाई। देखे इस केस के अंदर इंक्रीज इन सप्लाई के केस में कर्व नीचे गया था, और इस केस में इंक्रीज इन सप्लाई केस में कर्व ऊपर गया, उल्टा हो गया। क्यों? हमने एक्सिस को उल्टा कर दिया, ठीक है ना? तो ये गलती नहीं करनी है आपने एग्जाम में। उसके बाद डिक्रीज इन सप्लाई का मतलब क्या होगा, क्या होगा? सेम प्राइस पे लेस क्वांटिटी, लेस क्वांटिटी, ये सेम प्राइस है, ये देखो लेस क्वांटिटी। तो इसके अंदर से अगर हम ग्राफ बनाते हैं, सॉरी पैरेलल होना चाहिए, तो जी ये आपका आ गया सप्लाई डिक्रीज। ये क्लियर हो गया कॉन्सेप्ट, हो गया क्लियर? चले आगे चलते हैं। तो हम दोबारा से इस पे आते हैं, टाइम कितना हो गया, 12 मिनट। सो वेयर इज माई स्लाइड, वेरी ये। सो वी आर क्लियर विद द सप्लाई लॉ। लुक एट दिस स्टेटमेंट, रिलेशनशिप बिटवीन क्वांटिटी ऑफ, रिलेशनशिप बिटवीन क्वांटिटी ऑफ अ गुड दैट प्रोड्यूसर्स आर विलिंग टू सेल एट द प्राइस ऑफ दैट गुड। ये मैं ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुकी हूँ, ठीक है? मूविंग ऑन, उसके बाद ये है, नाउ ये किधर आ गया, ये इसके बाद नेक्स्ट स्लाइड, सप्लाई कर्व। द सप्लाई कर्व इज अ रिलेशनशिप बिटवीन क्वांटिटी सप्लाई एंड द प्राइस, एंड वी कैन राइट इट Qs इज अ Qs द फंक्शन। इसका मैं क्या लिखा है, आपने लिखे ना फंक्शन, देखते ना वाई इज अ फंक्शन ऑफ एक्स। वाई क्या होता है, जाग जाए वाई क्या चीज होती है, है क्या होता है वाई, क्या होता है, वेरिएबल होता है। कैसा वेरिएबल होता है, डिपेंडेंट वेरिएबल। एक्स क्या होता है, इंडिपेंडेंट वेरिएबल। मैथ्स किया हुआ है ना, मैट्रिक तक और ओ लेवल से किया हुआ है ना, तो वाई इज इक्वल टू फंक्शन ऑफ एक्स देखा है ना। तो जैसे वहां या वहां वाई लिखा होता है, यहाँ लिखा हुआ है क्यू एस, जहां वहां पे एस लिखा एफ लिखा होता है, यहाँ पे फिर क्यू एस लिखा हुआ है। हम फंक्शन को कोई भी नाम दे सकते हैं, ठीक है? एफ इज जस्ट अ रिप्रेजेंटेशन, दैट्स अ फंक्शन। फंक्शन इज नथिंग बट अ रिलेशन। क्या सप्लाई एक रिलेशन है? यस इट इज अ रिलेशन। किसके साथ? क्यू एस और पी के साथ। तो इसी डिस्क्रिप्शन को हमने इस मैथमेटिकल चक्र में लिखा है। QS इज QS ऑफ P, यानी QS इज अ फंक्शन ऑफ P। व्हेनेवर P चेंजेस, QS विल चेंज। इज इट क्लियर टू एवरीवन? डज QS चेंजेस ओनली फॉर P और देयर आर सम अदर थिंग्स व्हिच कैन मेक इट चेंज, एज वी जस्ट सेड, मेनी अदर वेरिएबल्स। तो हम अगर उस चीज को, मैं अगर उस चीज को लिखना चाहूं तो मैं कैसे लिखूंगी? आई विल राइट QS, आपकी जबान में फंक्शन ऑफ प्राइस, ठीक है? मैं यहाँ पे कर देती हूँ X। इसका क्या मतलब है? दिस इज द क्वांटिटी सप्लाई ऑफ द प्रोडक्ट X। और अगर मैं यहाँ पे X करी तो इसका मतलब क्या है? वेरी गुड, T फॉर टेक्नोलॉजी, ठीक है? C फॉर कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, एंड P ऑफ Y। P of Y को क्वेश्चन मार्क करें, इसको हम बाद में डिस्कस करेंगे। नहीं, I should not say that price of substitute inputs। डॉट डॉट डॉट, ये ये यस, ये मेरा इज इक्वल टू है। क्वांटिटी सप्लाई एस इज अ फंक्शन ऑफ पी एक्स पी वाई टी एन सी एन सी और सारे प्रॉब्लम। तो क्वांटिटी सप्लाई जो है वो एक चीज से डिफर नहीं करता, चेंज नहीं होता, बल्कि ये सबको फेमिलियर है, इट्स नॉट न्यू टू यू। तो हम किसी ऐसी चीज पे चलते हैं जो आपके लिए नहीं हो। सो मूव ऑन, अदर वेरिएबल्स इफेक्टिंग, ये देखा ये क्या लिखा हुआ है, अदर वेरिएबल्स। एम क्या चीज है? इनकम, मनी नहीं, इनकम। कंज्यूमर बेचारा किस बात से परेशान रहता है? इनकम से।
और टी क्या चीज हो सकती है, टेस्ट, है ना, और भी बहुत से वेरिएबल्स हो सकते हैं, तो इसलिए हम यहाँ पे यू डॉट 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 डाल देते हैं, सही है। अच्छा अगर ये देखो, अगर मैं इसके ऊपर नेगेटिव साइन डालू उसका क्या मतलब है, कोई बताएगा? हाँ वेरी गुड, पी एक्स में और क्यू डी में इनवर्स रिलेशनशिप है। और अगर मैं इसमें पॉजिटिव साइन डाल दूं, अब बताओ क्या हुआ? डायरेक्ट क्यों है, कैसी कमोडिटी होगी ये? सब्स्टिट्यूट। सब्स्टिट्यूट कमोडिटीज वो कमोडिटीज होती है जिनके इनके प्राइस के इंक्रीज करने से दूसरी प्रोडक्ट की डिमांड इंक्रीज करती है। अगर पेप्सी और कोक आपस में सब्स्टिट्यूट है, कोक की प्राइस इंक्रीज होगी, लोग खुद ब खुद ही पेप्सी पीना शुरू कर देंगे, ठीक है। अगर मैं यहाँ पर नेगेटिव साइन भी डाल दूं उसका क्या मतलब है? ना बढ़े तो भाई जीरो होगा ना, लिंक ही नहीं बनेगा। ये तो कह रहा है, इसका मतलब है जब भी पी ऑफ वाई बढ़ती है क्यू ऑफ डी एक्स कम हो जाती है। ये क्या हुआ, पी ऑफ वाई और एक्स, एक्स और वाई को ना कमोडिटीज ले लो। कौन सी ऐसी कमोडिटीज है जो कि इस तरह से लिंक करती है कि एक ही प्राइस के बढ़ने से दूसरे की डिमांड कम हो जाए? बटर एंड ब्रेड। बटर की प्राइस के बढ़ने से ब्रेड की डिमांड कम हो जाएगी। इन कमोडिटीज को इकोनॉमिक्स में हम कहते हैं कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स। सो वंस द अदर गुड इज अ कॉम्प्लीमेंट्री गुड, दैट वेरिएबल विल हैव नेगेटिव साइन, एंड इफ दैट product, other product is a substitute good, that variable coefficient sign will be positive, ठीक है। और ये क्या, यहाँ पे क्या लगाऊं, income के बढ़ने से क्या करेगा बंदा, तो यहाँ पे plus sign लगा दूं, ठीक है। अगर Chinese खाने का taste अच्छा हो जाए, बढ़ जाए, तो ये क्या होगा, positive, और अगर कम हो जाए, जैसे कभी कभी chicken के बारे में very very rumors आ जाते हैं, तो लोग खाना कम कर देते हैं, है ना, तो कहते हैं टेस्ट चेंज हो गया। लुक, आई हैव दिस लाइन एंड आई हैव दिस लाइन, दिस इज क्वांटिटी डिमांडेड, दिस इज प्राइस, ठीक है जी, एंड दिस इज माय कन्वेंशनल डिमांड फंक्शन एंड इट्स वेरी इजी टू सी द इंक्रीज एंड डिक्रीज। में इंक्रीज में ये हमेशा ऊपर, डिक्रीज में ये हमेशा नीचे, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं है। अच्छा मूवमेंट, लुक आई एम सेइंग दैट प्राइस इज अ मूवमेंट वेरिएबल, व्हेन एवर प्राइस इज चेंज यू मे मूव अराउंड द सेम कर्व, you may not go to the next curve, you will go to the next curve, the shift in the demand function will take place if ye change ho jaye, ye change ho jaye, ye change ho jaye, okay, lekin jab tak situation, got it, correct, agla dekhte hain, acha so we are done with this, moving on to the next slide, oh sorry, maine aapko piche do graphs bataye hain, ye wale ye movement the shift the isme curve change ho gaya tha, just a minute. What? मैंने दोनों बातें बताई हैं, उसमें मैंने मूवमेंट भी बताया, डिमांड की बात करें, डिमांड इज एंटायर स्केड्यूल एंड क्वांटिटी डिमांड इज जस्ट वन पॉइंट इन इट, टेक दिस क्लियर। एंड लॉ ऑफ डिमांड के अंदर वर्ड हमेशा क्वांटिटी डिमांड यूज होता है, पीपल मिस्टेकनली यूज इट डिमांड विच इज रॉन्ग। वट इज इक्विलिब्रियम, सप्लाई इक्वल्स डिमांड, ठीक है जी। क्लास को हम जरा 3 बजे तक लेके जाएंगे, तो इसलिए 250 के ऊपर घबराना नहीं है, ठीक है, 3 o'clock तक लेके जाए ताकि एक कनेक्शन बने क्लास का, ऐसे वो इन चीजों के एडजस्टमेंट में टाइम लग जाता है, ठीक है। अच्छा ये क्या चीज है, सरप्लस क्या चीज होती है, आप बताएं, आप सबसे ज्यादा खामोश है क्लास में, व्हाट इज सरप्लस बेटा, फिर आप आगे बैठा करो ना, आप हर बात का जवाब नहीं कह देते। कोई एक प्राइस होती है, कोई एक प्राइस जिसके ऊपर सप्लायर भी खुश होता है बेचने पर और डिमांडर भी बाय करना चाहता है उसपे, ठीक है। ये इक्विलिब्रियम आपने बार बार देखा होगा, ओरिगा मार्केट ना, वहां चले जाओ, पठान और बाजी वाली एग्जांपल, माय फेवरेट वन, ठीक है। देयर इज अ कंसेंसस गोइंग ऑन बिटवीन द टू, क्यूएस इज इक्वल टू क्यूडी, तो डिसइक्विलिब्रियम क्या होगा, क्यूएस इज नॉट इक्वल टू क्यूडी। अगर दो चीजें बराबर नहीं हो तो उनमें से एक चीज दूसरे से बड़ी होती है, तो दो ऑप्शंस हो सकती हैं, या क्वांटिटी डिमांड क्वांटिटी सप्लाई से बड़ी होगी, या क्वांटिटी डिमांड क्वांटिटी सप्लाई से कम होगी। ये वाली बातें सारी आपके हर वक्त आगे पीछे फिरती रहती है। जब मार्केट में क्वांटिटी डिमांड ज्यादा हो और क्वांटिटी सप्लाई कम हो, तो मार्केट में क्या नजर आता है, यूटिलिटी स्टोर पे क्या नजर आता है, लंबी लंबी लाइन, दैट इज कॉल्ड व्हाट, कॉमन लैंग्वेज में उसे कहते हैं शॉर्टेज हो गई है। तो शॉर्टेज क्या चीज है, वेयर क्वांटिटी डिमांड एक्सीड्स क्वांटिटी सप्लाई। तो इस पूरे ग्राफ में ये देखो, ये क्या चल रहा है, ये वो प्राइस है,
इसकी लाइन को जरा मॉनिटर करें, यहां तक थी सप्लाई, ये जो लाल वाली लाइन है ना, ये जो डॉट है जहां पे मेरा कर्सर है, यहां तक थी सप्लाई और आगे यहां तक क्या है डिमांड। क्या चीज ज्यादा है, ये देखो डिमांड इतनी है और सप्लाई इतनी है, तो जब भी प्राइस इक्विलिब्रियम के नीचे होगी सप्लायर खुश नहीं होगा, प्राइस इतनी कम है वो सप्लाई नहीं करेगा, जब वो सप्लाई नहीं करेगा तो डिमांड से शॉर्ट। कैचअप टमाटर की बने तो महंगी हो जाएगी, इस बंदे की बड़ी नॉलेज है भाई वाकई। व्हाट्स योर नेम? राइस अहमद। ओके, सो आई एम लुकिंग फॉरवर्ड टू सी सम गुड एग्जांपल्स फ्रॉम यू, प्रैक्टिकल एग्जांपल। आई कैन सी यू दैट यू हैव दिस काइंड ऑफ डायमेंशन। ओके गाइस, तो समझ आ गई नहीं सरप्लस और इसकी गेम? तो सरप्लस, अच्छा ये मुझे बताओ, सरप्लस जो है वो इक्विलिब्रियम प्राइस के ऊपर होता है या इक्विलिब्रियम प्राइस के नीचे होता है? और शॉर्टेज? नीचे। शॉर्टेज में टू लेस प्राइस है, नॉट एक्सेप्टेबल फॉर सप्लायर, एंड सरप्लस में टू हाई प्राइस, नॉट एक्सेप्टेबल फॉर कस्टमर। अच्छा सपोज करो रेडी मार्केट की जो है वो सॉरी टमाटर की पड़ी, इट वॉज रॉन्ग, छोटी सी मिस्टेक है पर है, ठीक है जी। अच्छा ये देखो व्हाट वी सेड, ये कहा था हमने, लेट्स कॉल इट P1। What is the situation at P1? Excess supply. Excess supply. इसका क्या मतलब है? Quantity supply is greater than gap कम. लेकिन क्या यहाँ पे equilibrium है? क्या ये equilibrium है? No. Gap is still there. As far as gap is there, price keep on moving down. And as price keep on moving down, this gap going on reducing, so keep on reducing, and then there come a point where the gap vanishes, and that point is called equilibrium. So ये जो downward movement है ना price की, इसको हम ऐसे show करते हैं, ऐसे arrow बनाते हैं। इसका क्या मतलब है, मैं क्या बता रही हूँ कि जैसे जैसे price कम हो रही है, quantity supply कम हो रही है और quantity demand इंक्रीज कर रही है, सो एक्चुअली द गैप इज गोइंग डाउन एंड डाउन एंड डाउन एंड कम्स अ पॉइंट वेयर दे मैच एंड दैट मैचिंग इज कॉल्ड इक्विलिब्रियम। आप कुछ पूछ रहे लेकिन ऐसा कोई फैक्टर अभी यहाँ इस मार्केट में हमने इंट्रोड्यूस नहीं किया जिससे शिफ्टर्स हो रहे हैं। इट इज पॉसिबल बट द इक्विलिब्रियम विल टेक प्लेस एट अ न्यू पॉइंट, नॉट एट द सेम पॉइंट। यस इट कैन बी पॉसिबल, ठीक है जी। तो डिमांड को आप इंक्रीज करें, इनकम ज्यादा दे रही, लोगों से कहा ओके महंगे टमाटर खरीद लो, आप ये कह रहे हो, ठीक है। सप्लाई शिफ्टिंग करने का मतलब तो ये हुआ ना कि और सप्लाई बढ़ गई, तो एक्सेस सप्लाई तो बेसिकली और ज्यादा बढ़ जाएगा ना, कम कर दे सप्लाई को। हाँ तो यही हो रहा है ना, प्राइस को इंक्रीज करके क्वांटिटी सप्लाई को कम कर रहे, सोल्यूशन वही आ रहा है, लेकिन प्राइस इस टेकिंग क्यों नहीं जाती, प्राइस डाउनफॉल में है ना, रोजाना प्राइस कम हो रही कम हो रही कम हो रही, तो कौन कम कर रहा है? प्रोड्यूसर ही कम कर रहा है ना प्राइस। तो भाई प्राइस अगर सपोज करो ये 30 रुपए प्राइस है, टमाटर 30 रुपए हो गए, तो 20 लोगों ने एक्सेप्ट कर लिया। अच्छा हाँ, गवर्नमेंट रेगुलेशन इज एंड ये फ्री मार्केट प्ले है बेटा, सारे झुक के ना मारो जो जो देखो ये होता क्या है, अगर 30 रुपए इक्विलिब्रियम प्राइस है तो 20 रुपए अगर सप्लायर ने कर दी तो क्या होगा, सस्ती है चीज, बहुत सस्ती है, तो लोग खड़े हो जाएंगे लाइन लगा के भाई हमें भी दो। इससे क्या इंडिकेटर मिलेगा उस सप्लायर को कि भाई मैंने तो बड़ी कम कर दी है, वो वापस उड़ा देगा। तो मार्केट मैकेनिज्म में प्राइस रुकती वहीं पर है जहां पर इक्विलिब्रियम आता है, वरना इंडिकेटर्स खुद बताते हैं प्राइस को कम करो या प्राइस को ज्यादा करो, दैट्स व्हाई इट्स कॉल्ड इनविजिबल हैंड्स, ठीक है। सो व्हेनेवर देयर इज अ excess demand, shortage, price start, and they will come a point where they will meet. So matching of the supply and demand is called equilibrium. So you reach finally to equilibrium. So inshallah, we'll start with the next lecture in the next class. And one more thing which I want to, want a permission from you, if you can do that. Isko to mero agreement. I am finding it difficult.